अरे रुक बेटी, तू इन गुब्बारों को मत फेंक। मैं इन गुब्बारों से तेरे लिए एक मस्त फूलों से भरा पौधा बना देता हूँ। तो लग रहा है ना मस्त दोस्तों? अरे रुक बेटा, तू भी इन गुब्बारों को मत फेंक। अभी मैंने एक लड़की को मस्त सा पौधा बना कर दिया है। अब तेरे लिए एक मस्त सा ब्रश बना देता हूँ। आप सबके लिए तो कुछ ना कुछ बना देते, लेकिन अपनी बेटी के लिए कभी कुछ नहीं बनाते। अरे रुक बेटी, मैं तुझे उन लोगों से भी एक मस्त चीज बनाकर तुझे देता हूँ, लेकिन उससे पहले आप लोग माँ के लिए तो वीडियो को लाइक कर ही देते हो। लेकिन आज देखते हैं कि कितने लोग मेहनती पापा के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट में पापा लिखते हैं। तो ये लो बेटा, तुम्हारे लिए एक